हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। रेफ्रिजरेटर की सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज फिर हूँ मैं वर्लपूल के नेक्स्ट मॉडल के साथ। तो आइए बिग अनबॉक्सिंग करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, जो वर्लपूल के जो मॉडल्स हैं वो धीरे धीरे बड़े होते जा रहे हैं। तो आपको आने वाले टाइम में और भी बड़े मॉडल्स दिखे जाएंगे, ठीक है, 200 से ऊपर लीटर के। तो इसकी फ्रंट एंड इन्फॉर्मेशन को पढ़ते हैं। तो ये रेटिंग कंज्यूम में है 4 स्टार यूनिट्स पर ईयर, ये 171 यूनिट पर ईयर कंज्यूम करेगा इलेक्ट्रिसिटी को। मॉडल है ये DC230F और ग्रॉस वॉल्यूम इसकी 215 लीटर्स, स्टोरेज वॉल्यूम इसकी 195 लीटर्स। और यहाँ 10 ईयर वारंटी का इसके ऊपर स्टिकर लगा हुआ, दैट मीन्स इसकी 10 ईयर्स की वारंटी है। और ये 7 डे गार्डन फ्रेश जो ये मॉडल है, ये 7 डे गार्डन फ्रेश फ्रूट्स को, ये कहते हैं कि 7 डे तक इस बिल्कुल गार्डन जैसा फ्रेश रखते हैं हम फ्रूट्स को। तो इसका हैंडल है, ये स्टील का हैंडल है, ये हमें फ्रंट में अवेलेबल हो रहा है। इसका कलर आप देख सकते हैं, सैफायर डलिया इसका कलर है, सैफायर डलिया। फ्लावर्स का डिज़ाइन है इसके कलर्स का। इसकी इनर लुक को देखते हैं, आइए। यहाँ हमें डीप फ्रीज़र मिल रहा है, क्विक आइस, और ये मिल्क जोन है। और ये टफन ग्लास है, टफन ग्लास की रैक्स है, ऑलमोस्ट 1 to 3 रैक्स हैं टफन ग्लास की। और फिर इसके अंदर ये 7 डे फ्रूट फ्रेश, ये जो ट्रे ये अवेलेबल हो रही है, यहाँ फ्रूट के लिए रैक्स बनाए हुए हैं। तो इनका ये है कि मानना है कि ये 7 डे तक जैसा ही गार्डन जैसा फ्रेश रखेंगे ये फ्रूट्स को। और ये यहाँ पे वेजिटेबल बॉक्स भी अवेलेबल हो रहा है, तो यहाँ पर वेजिटेबल वगैरह डाल सकते हैं। और ये इसके अंदर गाइड है, और ये आइस क्यूब बॉक्स है कंपनी की तरफ से दिए हुए, और ये गाइड है, और ये फ्रिज की की है इसके अंदर। और फिर यहाँ ये इजी रैक्स है, और फिर यहाँ पे ये बॉटल रैक्स हैं, 3 बॉटल से रैक्स होंगे इसके अंदर। और फिर यहाँ पे इसका ये कूलिंग कंट्रोल भी है, 1 और 2 ये लो के लिए यूज़ होगा जब सर्दियाँ हो, और 3 और 4 मिड में जैसे मानसून में आप यूज़ कर सकते हैं, और 5 और 6 हाई पे, जैसे इनको बहुत ज़्यादा गर्मी हो तो अब आप इसको यूज़ करें। और कंपनी के टोल फ्री नंबर साइड में दिए होते हैं, और जैसे कंपनी से आपको कोई भी मतलब इसी मॉडल से या और भी कंपनी से, सेम कंपनी से कोई और चीज़ की प्रॉब्लम हो तो आप टोल फ्री नंबर पे कॉल कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम को नोट करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसका प्राइस आपको 18,500 से 19,500 के बीच में मिल जाएगा। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ, अगर उससे ज़्यादा का मिले तो मत लीजिएगा, अगर उससे कम मिले तो ज़रूर ले लीजिएगा। तो बिग अनबॉक्सिंग को ऐसे ही देखते रहिए, प्यार कीजिए और सपोर्ट कीजिए। थैंक यू सो मच।